नमस्कार दोस्तों, लखनऊ से इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है। बहुजन समाजवादी पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष और संरक्षक सुश्री मायावती जी ने यह ऐलान किया है कि वह आगामी 2024 का लोकसभा चुनाव किसी गठबंधन के साथ न होकर बल्कि अकेले के दम पर लड़ेंगी। अर्थात जो 26 दलों का इंडिया नामक गठबंधन इस 2024 के चुनाव के लिए विपक्षी दलों का तैयार हुआ था, उससे मायावती ने अपने आप को अलग कर लिया है और अब वह 2024 का चुनाव अकेले अपने दम पर लड़ेंगी। यानी कि बसपा अकेले ही इस मैदान में उतरेगी और अपने कैंडिडेट्स के द्वारा अपने भाग्य को आजमाएगी। धन्यवाद।